नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊंगा उबासी आने पर किस तरह से इसे छुटकारा पाएं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे दबा के आप सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएँ ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो से लाभ उठा सकें। उबासी आना, यूँ तो उबासी एक सामान्य शारीरिक प्रक्रिया है और हमारे दैनिक जीवन का हिस्सा भी है। दोस्तों, हम दिन में कम से कम एक बार उबाई ज़रूर लेते हैं। हालांकि हम इसे नींद आने या बोरियत से जोड़ते हैं, लेकिन प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक द्वारा किए गए रिसर्च के अनुसार उबासी नींद आने या बोरियत का संकेत नहीं है, बल्कि ये दिमाग के तापमान को नियंत्रण में रखता है। हमारे शरीर की बनावट और कार्यविधि कुछ इस तरह से है कि नहीं चाहते हुए भी उबासी आने पर एकाएक मुंह खुल जाता है। इससे दिमाग को ठंडक तो मिलती ही है, साथ में चेहरे की मांसपेशियों में खिंचाव होता है। बहुत ज़्यादा उबासी को दूर करने के उपाय मैं आपको बता देता हूँ। उबासी से शरीर में ऑक्सीजन की कमी की भरपाई होती है। दरअसल जब फेफड़ों को पंप करने के लिए पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलता है तो वो मुंह से उबासी के ज़रिए ऑक्सीजन की भरपाई करती है। दिमाग अपने वॉल्स को ठंडा रखने के लिए उबासी लेता है, लेकिन यदि आपको बार बार उबासी आने की समस्या से परेशान है तो यहाँ मैं आपको कुछ ऐसे चीज़ बताऊंगा जिससे आप उबासी को दूर कर सकते हैं। अधिकतर लोग जब दूसरों को उबासी लेते हुए देखते हैं तो उबासी लेना शुरू कर देते हैं। ये उबासी का मानसिक कारण है। यदि आप भी ऐसा ही करते हैं तो ऐसा करना बंद कर दें। ऐसे में आप अपने निगाहें तुरंत उबासी लेने वाले व्यक्ति से हटा लें ताकि आपको उबासी लेने की इच्छा ना हो। हालांकि ऐसा करना आसान नहीं है, लेकिन ऐसा करने से आपको बहुत ज़्यादा आने वाली उबासी से छुटकारा पा सकते हैं। एकदम मामूली सा तरीका है दोस्तों, इसको ध्यान रखिए आप। अधिक मात्रा में पानी पिएं। ये बहुत ज़्यादा आने वाली उबासी को दूर करने का सबसे आसान तरीका है। चूँकि थकान के कारण उबासी आती है, इसलिए पानी पीना भी इससे छुटकारा पाने का एक अच्छा तरीका है। ये आपके शरीर को हाइड्रेट तो करेगा ही, साथ ही तरोताज़ा महसूस कराएगा। तो आप जो है पानी लें, खुलकर सांस लें। शोधकर्ता के अनुसार उबासी को रोकने का ये एक प्रभावी तरीका है। ऑक्सीजन की कमी के कारण उबासी होती है, इसलिए उबासी को रोकने के लिए आपको अपने शरीर को सही मात्रा में ऑक्सीजन पहुंचाना होगा। जितना हो सके आप भारी सांस लें। सांस को कुछ देर रोक के रखें और फिर छोड़ें। इससे शरीर को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलेगा और आपको पूरा महसूस होगा, और इससे जो है आपको बोरियत आना बंद होगा, उबासी आना बंद हो जाएगा। अब बोरियत से बचें। बोर होने की स्थिति में आपको अधिकतर बार उबासी ज़्यादा आती है। ऐसे समय आप उबासी इसलिए लेते हैं क्योंकि आप उस काम या माहौल से तालमेल नहीं बैठा पाते। ऐसी स्थिति में थोड़ी देर ब्रेक लें, अपनी सीट से उठें और फिर अपने आप को ऐसे काम में लगाएं जिसमें आपकी रुचि हो। तनाव से दूर रहें। नींद की कमी और बहुत ज़्यादा काम भी उबासी का कारण हो सकता है। कम सोना और तनाव, ये दोनों बात शरीर और मानसिक रूप से आपको परेशान करती है। आप अपने काम का बोझ कम करके बिना किसी दवाई के सही तरीके से सोने की कोशिश करनी चाहिए। ध्यान रखें कि आप इंसान हो, कोई मशीन नहीं हो। तो आप पूरी नींद लें जिससे आपको तनाव ना हो। दिल की बीमारी से बचें। बहुत से डॉक्टरों के अनुसार दिल और फेफड़े की बीमारी के कारण भी उबासी ज़्यादा आती है।
उनके अनुसार अगर आपको अस्थमा या फिर दिल या फेफड़े से संबंधित समस्या है तो उसका इलाज करवाएं, अन्यथा बाद में आपको ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ सकती है। मोटापे से बचें। मोटापे के कारण भी आपको बहुत अधिक उबासी आ सकती है। अगर आपका वज़न निरंतर बढ़ता जा रहा है यानी आप मोटे होते जा रहे हैं, मोटापे के शिकार हो चुके हैं, तो आपको दिन में कई बार उबासी आ सकती है। इसलिए मोटापे को दूर करने की पूरी कोशिश करें। तो दोस्तों, ये कुछ तरीके थे, इससे आप जो है अपने उबासी को ख़त्म कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।